आज मेरे पास जो सिस्टम आया है फ़िलिप्स का, नो साउंड प्रॉब्लम में आया था। हालांकि मैंने इसे फॉल्ट निकाल दिया है इसका, और इसका मैं मॉडल नंबर आपको दिखा देता हूँ। HTD5550/94। जी भैया। इसके अंदर फॉल्ट ये आ रहा था कि इसका STR आउटपुट वाला वो ख़राब हो गया था। ये वो STR है, फट गया था। तो मैंने ये STR इसमें दूसरा डाला है और ये अब परफेक्टली ऑन हो गया। अभी मैं इसको आपको प्ले करके दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इसको ऑन कर लेते हैं। ये हमने इसको ऑन कर दिया है, सेट ऑन हो गया। हमने इसको USB पे कर लिया। USB कनेक्ट करते हैं। लोडिंग होगी और इसको पे कर लेते हैं। इसको प्ले कर लिया। मैं स्पीकर कनेक्ट कर देता हूँ। आप साउंड सुन सकते हैं, और कोई साउंड आ रही है इसमें, और सामने चेक कर सकते हैं। सामने साउंड आ गई। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया हो। प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करें चैनल को। थैंक यू सो मच। थैंक यू।